हेलो एवरीवन, माय नेम इज डॉक्टर आशीष श्रीवास्तव और आज के इस लेक्चर में कार्डियक साइकिल से रिलेटेड कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस करूंगा जिनके एग्जामिनेशन में आने की पूरी संभावना होती है। तो आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे स्ट्रोक वॉल्यूम के बारे में, कार्डियक आउटपुट के बारे में और यह भी बताऊंगा कि एक कार्डियक साइकिल में आपका जो हार्ट है वो दो प्रोमिनेंट साउंड प्रोड्यूस करता है, उनके पीछे का कंसेप्ट क्या होता है, ये सब कुछ आज के इस लेक्चर में हम काफी इजीली और काफी डिटेल में जानने वाले हैं। तो स्टार्ट करता हूं और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको यह बताया है कि हमारे हार्ट का पेस मेकर होता है एसए नोड, क्योंकि एसए नोड जो है वो आपके हार्ट की नॉर्मल कार्डियक एक्टिविटी, आपके हार्ट की कॉन्ट्रैक्टाइल एक्टिविटी को इनिशिएट और मेंटेन करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। SA node has ability to generate maximum number of action potential that is 70 to 75 times per minute और एवरेज अगर मैं निकालूं तो मैं लिख सकता हूं कि हमारा SA node एवरेज 72 टाइम एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर सकता है 60 सेकंड में या 1 मिनट के अंदर। यही कारण है कि आपके हार्ट की जो नॉर्मल हार्ट रेट होती है वो 72 टाइम्स होती है पर मिनट और एक बार ऐसे नोड जो एक एक्शन पोटेंशियल को जनरेट करता है उससे एक कार्डियक साइकिल कंप्लीट हो सकती है। इसका मतलब यह भी हुआ कि 1 मिनट में हम टोटल 72 कार्डियक साइकिल्स को कंप्लीट करते हैं। तो यह एक बहुत इंपॉर्टेंट कोरिलेशन है कि ऑन एवरेज ऐसे नोड से 72 टाइम पर मिनट एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा। ऑन एवरेज आपके हार्ट की नॉर्मल रेट 72 टाइम्स पर सेकेंड होगी और 1 मिनट में या 60 सेकंड में आपका हार्ट 72 टाइम्स कार्डियक साइकिल को कंप्लीट करेगा। तो अब क्वेश्चन ये यहां पर आता है कि एक कार्डियक साइकिल को कंप्लीट होने में लगने वाला टाइम कितना होगा। एक कार्डियक साइकिल को कंप्लीट होने में लगने वाला टाइम कितना होगा, तो बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं कि 72 कार्डियक साइकिल जो है वो 60 सेकंड में कंप्लीट होती हैं। तो एक कार्डियक साइकिल को कंप्लीट होने में लगने वाला टाइम होगा, आप 60 सेकंड को डिवाइड कर दीजिए 72 से तो आपको आंसर मिलेगा 0.8 सेकंड, यानी कि एक कार्डियक साइकिल 0.8 सेकंड में कंप्लीट हो जाती है। अब मैं बात करूं कि एक कार्डियक साइकिल में कौन कौन से इवेंट्स जो हैं वो इन्वॉल्व हैं, यानी कि कौन से ऐसे सीक्वेंशियल इवेंट्स हैं जिनके साइक्लिक मैनर में कंप्लीट होने पर कार्डियक साइकिल जो है वो हमारे हार्ट में कंप्लीट होती है। तो हार्ट की कार्डियक साइकिल के कुछ सीक्वेंशियल इवेंट है, जैसे कि आपने पढ़ा हुआ है ज्वाइंट डायस्टोल, और हम सभी जानते हैं कि ज्वाइंट डायस्टोल का मतलब होता है कि हमारे हार्ट के चारों चैम्बर्स का रिलैक्स स्टेट में होना। उसके बाद हम जानते हैं कि अगली जो सीक्वेंशियल इवेंट होता है वो एट्रियल सिस्टोल, और एट्रियल सिस्टोल का मतलब होता है कि हमारे दोनों एट्रियम यानी कि राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम में साइमल्टेनियस कॉन्ट्रैक्शन होना। उसके बाद जो अगला इवेंट होता है वो हम सभी जानते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और वेंट्रिकुलर सिस्टोल का मतलब होगा कि आपकी राइट और लेफ्ट दोनों वेंट्रिकल में साइमल्टेनियस कॉन्ट्रैक्शन होना, बट एट द सेम टाइम जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल चलेगा आपके हार्ट में तब उस समय पर एट्रियल जो है वो डायस्टोलिक स्टेज में रहेगा, ये हम सभी जानते हैं। और जैसे ही वेंट्रिकल सिस्टोल खत्म होगा वेंट्रिकल अपने रिलैक्स फॉर्म में आएगा, और हम सभी जानते हैं कि जब वेंट्रिकल डायस्टोल होगा उस समय एट्रिया ऑलरेडी डायस्टोलिक कंडीशंस में रहेगा, यानी कि हमारा हार्ट फिर से रिटेन कर लेगा ज्वाइंट डायस्टोलिक कंडीशंस। तो ये है एक्चुअली वो मोस्ट इंपॉर्टेंट 3 मेजर इवेंट्स जो एक कार्डियक साइकिल में कंप्लीट होते हैं: ज्वाइंट डायस्टोल, एट्रियल सिस्टोल एंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल। क्लियर है आपको? अब हम देखेंगे कि अगर मैं कहूं कि ज्वाइंट डायस्टोल में लगने वाला ड्यूरेशन कितना होगा, क्योंकि पूरी कार्डियक साइकिल में लगने वाला टाइम कितना है 0.8 सेकेंड। तो ज्वाइंट डायस्टोल का ड्यूरेशन कितना है तो मैं आपको यहां बता देता हूं 0.4 सेकेंड, यानी कि ज्वाइंट डायस्टोल का ड्यूरेशन होगा 0.4 सेकेंड, जबकि एट्रियल सिस्टोल यानी कि वो फेज, वो स्टेज जिसमें राइट और लेफ्ट एट्रियम में साइमल्टेनियस कॉन्ट्रैक्शन होगा, एट्रियल सिस्टोल, इसमें लगने वाला टाइम होगा ओनली 0.1 सेकेंड, यानी सबसे छोटी इवेंट यही है। एंड आपको बता दूं वेंट्रिकुलर सिस्टोल में लगने वाला टाइम होगा 0.3 सेकेंड। अब अगर मैं कहूं कि इन तीनों इवेंट्स को मैं ऐड कर दूं तो टोटल टाइम आपका कितना आ जाएगा 0.8 सेकेंड, जो कि एक कार्डियक साइकिल में लगने वाला
टाइम है। अब मैं इसी कंसेप्ट को अगर एक पाई डायग्राम, एक पाई चार्ट के थ्रू आपको रिप्रेजेंट करूं तो कुछ इस तरीके से एक पाई चार्ट या पाई डायग्राम यहां पर बनाया जा सकता है, जिसमें ये पूरा का पूरा सर्किल जो है वो 0.8 सेकंड को रिप्रेजेंट करेगा, जिसका हाफ यानी कि ये पूरा हिस्सा 0.4 सेकंड को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहां पर ये पार्ट 0.1 सेकंड को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये पार्ट जिसको सी लिखा हुआ है ये 0.3 सेकंड को यहां पर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं जिसमें आपसे पूछा जा सकता है कि जो फिगर आपको दिया जा रहा है उसमें टाइम पीरियड को बताया गया है कार्डियक साइकिल की, यानी कि पूरा का पूरा पाई डायग्राम 0.8 सेकंड को अगर रिप्रेजेंट करता है तो बताइए ए, बी और सी कार्डियक साइकिल की किस स्टेज को रिप्रेजेंट करेंगे। तो आप बिल्कुल आराम से लिख सकते हैं क्योंकि ए जो है वो इस पूरे पाई चार्ट का अप्रोक्सीमेट 50% पार्ट को कवर कर रहा है, इसलिए ये डेफिनेटली रिप्रेजेंट करेगा ज्वाइंट डायस्टोल को। तो ये ज्वाइंट डायस्टोल को रिप्रेजेंट करेगा तब जबकि हार्ट के चारों चैम्बर रिलैक्स स्टेज में होंगे। बी यहां पर पाई चार्ट के एक छोटे से एरिया को कवर कर रहा है जो अप्रोक्सीमेट 0.1 सेकंड का पार्ट हो सकता है और इसको मैं कहूंगा ये एट्रियल सिस्टोल को रिप्रेजेंट करने वाला पार्ट है इस पाई चार्ट का। जबकि जो सी है वो इस पूरे पाई चार्ट का 0.3 सेकंड को कवर कर रहा है और मैं कह सकता हूं कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है वेंट्रिकुलर सिस्टोल को। तो ऐसा अगर कभी भी कोई क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको पहले यह पता होना चाहिए कि आपके हार्ट में एक कार्डियक साइकिल को कंप्लीट होने में लगने वाला टाइम 0.8 सेकंड होता है। 0.8 सेकंड। आपके एक कार्डियक साइकिल में 3 मेजर इवेंट्स होते हैं। पहला ज्वाइंट डायस्टोल, दूसरा एट्रियल सिस्टोल, तीसरा वेंट्रिकुलर सिस्टोल। पर जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल कंडीशन चलेगी एट द सेम स्टेज एट्रियल डायस्टोलिक कंडीशन में रहेगा और जब वेंट्रिकुलर डायस्टोलिक कंडीशन आएगी उस समय एट्रियल ऑलरेडी डायस्टोलिक कंडीशंस में रहेगा। तो हार्ट एक्चुअली में उस समय किस स्टेज को रिटर्न कर लेगा? ज्वाइंट डायस्टोल। इसलिए अगर 3 इंपॉर्टेंट इवेंट को हम सेपरेट करना चाहें तो वो हो सकते हैं ज्वाइंट डायस्टोल, एट्रियल सिस्टोल और वेंट्रिकुलर सिस्टोल। चलिए अब हम आगे बात करते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि आपके हार्ट की स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होती है, स्ट्रोक वॉल्यूम से आप क्या समझते हैं, तो बहुत सिंपल सा तरीका है। एक कार्डियक साइकिल में कोई एक वेंट्रिकल जितनी वॉल्यूम ऑफ ब्लड को पंप करने की एबिलिटी रखता है उसको हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। फिर से बता देता हूं, एक कार्डियक साइकिल में कोई भी एक वेंट्रिकल, या तो राइट वेंट्रिकल या लेफ्ट वेंट्रिकल, तो एक कार्डियक साइकिल में एक वेंट्रिकल जितनी वॉल्यूम ऑफ ब्लड को पंप कर सकता है उसको आप स्ट्रोक वॉल्यूम कहेंगे। एक नॉर्मल हेल्दी इंडिविजुअल में एक कार्डियक साइकिल में एक वेंट्रिकल के थ्रू पंप की जाने वाली जो ब्लड की वॉल्यूम होती है वो 70 ml होती है। तो स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब क्या हुआ? एक कार्डियक साइकिल में किसी एक वेंट्रिकल के थ्रू पंप किए जाने वाले वॉल्यूम ऑफ ब्लड को आप स्ट्रोक वॉल्यूम कह सकते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन किया जाए कि 1 मिनट या 60 सेकंड के अंदर आपके हार्ट का कोई भी एक वेंट्रिकल राइट या लेफ्ट टोटल कितनी वॉल्यूम ऑफ ब्लड को पंप कर सकता है, यानी कि हाउ मेनी वॉल्यूम ऑफ ब्लड पंप्स आउट फ्रॉम ईच वेंट्रिकल इन अ सिंगल मिनट और 60 सेकेंड्स, तो आपका आंसर होगा यहां पर आप स्ट्रोक वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर देंगे हार्ट रेट से, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि एक कार्डियक साइकिल में एक वेंट्रिकल 70 ml ब्लड को पंप करता है और 1 मिनट में हमारे हार्ट में टोटल 72 कार्डियक साइकिल कंप्लीट होती है, क्योंकि हार्ट रेट पर मिनट क्या है 72 एवरेज। तो कार्डियक आउटपुट हम इसी को कहेंगे और जिसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी अप्रॉक्सीमेट 5000 ml या 5 लीटर। इसका मतलब यह हुआ कि कार्डियक आउटपुट का मतलब होता है स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट रेट पर मिनट। तो 1 मिनट में कितनी कार्डियक साइकिल कंप्लीट हो रही है या आपका हार्ट रेट क्या है, तो एवरेज 72 फॉर द हेल्दी पर्सन, और एक स्ट्रोक वॉल्यूम में हम 70 ml ब्लड को, यानी एक स्ट्रोक वॉल्यूम का मतलब है कि एक कार्डियक साइकिल में हम
एक वेंट्रिकल से 70 ml ब्लड को क्या करते हैं, पंप्स आउट करते हैं। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो कार्डियक आउटपुट होगा किसी हेल्दी इंडिविजुअल में वो अप्रॉक्सीमेट 5000 ml या 5 लीटर होगा। दोनों कंसेप्ट आपको समझ में आ गए, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, कार्डियक आउटपुट क्या है। अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जो स्ट्रोक वॉल्यूम है या जो हार्ट रेट है वो हमारी बॉडी में अल्टर्ड या चेंज होती रहती है। ये हमारे बॉडी की कंडीशंस पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल, जब आप एक्सरसाइज करते हैं, जब आप रनिंग करते हैं, उस समय आपकी हार्ट बीट जो है वो बढ़ जाती है, वो काफी फास्ट हो जाती है। तो मैं कह सकता हूं कि द बॉडी हैज द एबिलिटी टू अल्टर द स्ट्रोक वॉल्यूम एज वेल एज हार्ट रेट। और अगर आपकी बॉडी की हार्ट रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम में अल्टरेशंस आएंगे, चेंजेस आएंगे, तो ऑब्वियसली कार्डियक आउटपुट भी क्या होगा, चेंज होगा। यहां तक कि दो अलग अलग इंडिविजुअल के कार्डियक आउटपुट वैल्यू में भी आपको वेरिएशन देखने को मिल सकता है। यानी कि अगर मैं किसी एक एथलीट्स की बात करूं, जो एथलीट्स है उसकी कार्डियक आउटपुट की जो वैल्यू होगी वो बहुत ज्यादा होगी कंपैरिजन में किसी ऑर्डिनरी इंसान के। तो हम सभी अगर ऑर्डिनरी इंसान है तो हमारा जो कार्डियक आउटपुट है वो 5000 ml पर मिनट है, 5000 ml पर मिनट, याद रखिए, ये लिख दिया है मैंने यहां पर। लेकिन अगर कोई इंसान एथलीट्स है तो उसकी जो कार्डियक आउटपुट है वो इससे कई ज्यादा होगा। तो यह भी आपको कंसेप्ट याद रखना है कि हमारी बॉडी में भी एबिलिटी है कि हम स्ट्रोक वॉल्यूम को, हार्ट रेट को चेंज कर सकते हैं, जिससे कि कार्डियक आउटपुट भी चेंज हो सकता है टाइम टू टाइम। और यह भी हो सकता है कि दो अलग अलग इंडिविजुअल्स के कार्डियक आउटपुट जो हैं वो अलग अलग हो, जैसे कि एथलीट्स का कार्डियक आउटपुट बहुत ज्यादा होता है कंपैरेटिवली टू किसी ऑर्डिनरी मैन के। चलिए, अब मैं बात करने वाला हूं एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज के बारे में। जब भी आपके हार्ट में एक कार्डियक साइकिल कंडक्ट होती है तो आप देखेंगे कि एक कार्डियक साइकिल के अंदर हमें दो प्रोमिनेंट साउंड सुनाई देंगे, तब जबकि आप उस साउंड को सुनने की कोशिश करेंगे स्टेथोस्कोप से। तो जब भी आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं तो डॉक्टर क्या करते हैं, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको स्टेथोस्कोप कहते हैं, उसको अपने कानों में लगाते हैं और उसका दूसरा जो हिस्सा होता है वो आपके हार्ट के पास रखते हैं और वो कोशिश करते हैं कोई साउंड को सुनने की। तो लिटरली इसके पीछे की सच्चाई केवल इतनी है कि हमारा हार्ट एक कार्डियक साइकिल में दो प्रोमिनेंट साउंड प्रोड्यूस करता है जिन्हें आप स्टेथोस्कोप से आसानी से सुन सकते हैं। जो पहला साउंड प्रोड्यूस होता है वो होता है लब, और इसका मतलब है कि इस साउंड के प्रोड्यूस होने का बेसिक रीजन है क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व। तो आपकी एक कार्डियक साइकिल में एक बार ऐसा होता है कि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्या होते हैं, क्लोज होते हैं। उनके क्लोज होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो लब साउंड है, जिसे आपने बोला फर्स्ट साउंड। और दूसरा साउंड जो प्रोड्यूस होता है वो होता है डब, और इसके प्रोड्यूस होने के पीछे का रीजन होता है क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वॉल्व। तो बेसिक चीज ये है यहां पर जो आपको याद रखना है कि कार्डियक साइकिल में लब साउंड प्रोड्यूस कब होगा, जब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज होंगे। किस स्टेज में ये क्लोज होंगे, तो मैं कहूंगा बिगिनिंग ऑफ, याद रखिए, बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बिगिनिंग में आप देखेंगे कि वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर जैसे ही इंक्रीज होता है, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्या हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं, ताकि बैक फ्लो ऑफ ब्लड को प्रिवेंट किया जा सके। उस समय जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो लब होता है। एंड डब साउंड जो प्रोड्यूस होता है उसके प्रोड्यूस होने का रीजन क्या है, तो आपने कहा क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वॉल्व। तो सेमी ल्यूनर वॉल्व कब क्लोज होते हैं, तो याद रखिए बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल, या कह सकता हूं एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वेंट्रिकुलर सिस्टोल के एंड पर या वेंट्रिकुलर डायस्टोल के बिगिनिंग में आप देखेंगे कि वेंट्रिकल के अंदर का प्रेशर जो है वो कम होने लगता है, और वेंट्रिकुलर प्रेशर कम होने की वजह से सेमी ल्यूनर वॉल्व जो है वो क्लोज हो जाते हैं, क्योंकि आर्टरीज के अंदर का प्रेशर वेंट्रिकल के अंदर यानी इंटर वेंट्रिकुलर प्रेशर से क्या हो जाता है, ज्यादा, और इस वजह से सेमी ल्यूनर वॉल्व क्लोज होते हैं और जो आवाज आपको सुनने में आएगी वो होगी डब। तो जब भी एक डॉक्टर आपके हार्ट में इन आवाजों को स्टेथोस्कोप की हेल्प से सुनता है तो ये कुछ इस तरीके से आती हैं, लब डब लब डब। तो याद रखिए, इन आवाजों को सुनने से या इन आवाजों की फ्रीक्वेंसी को मेजर करके कोई भी डॉक्टर आपकी बॉडी में कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम्स का या आपके बॉडी की फंक्शनिंग का अंदाजा लगा सकता है। यानी कि डॉक्टर्स जो है
वो इन साउंड्स को क्लिनिकल डायग्नोस्टिक में यूज करते हैं, यानी किसी भी पेशेंट की बॉडी की जो कंडीशंस हैं, फंक्शनिंग है, उसको मालूम करने में डॉक्टर्स जो हैं वो इस साउंड को यूटिलाइज करते हैं। इसलिए आप जब कोई भी बीमारी को लेकर जाते हैं तो डॉक्टर एटलीस्ट एक बार स्टेथोस्कोप लगाकर ये जरूर देखता है कि आपके हार्ट से लब डब की आवाज प्रॉपर आ रही है या नहीं आ रही है, और वो 1 मिनट में कितने बार आ रही है, इससे भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि आपके बॉडी का कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम जो है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है अथवा नहीं कर रहा है। तो आई होप कि आपने इन सभी कंसेप्ट्स को बहुत इंटरेस्टिंग वे में समझा होगा। तो याद रखिए, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है, कार्डियक आउटपुट क्या है, और आपके हार्ट के थ्रू कार्डियक साइकिल के दौरान निकलने वाले जो 2 प्रोमिनेंट साउंड है लब डब, इनके मीनिंग्स क्या होते हैं और इनके प्रोड्यूस होने के पीछे का कारण क्या है, और क्लोजर ऑफ ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व किस स्टेज में होता है, बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल और क्लोजर ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व किस स्टेज में होता है। तो मैं कहूंगा बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो थैंक यू वेरी मच। अगले लेक्चर में बात करूंगा आपसे और बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच, धन्यवाद।